अच्छा, एंगल इतना ज़्यादा है, अगर ज़्यादा एक्सीलेट करोगे आगे का टायर उछल जाएगा। गीली हो जाएगी। रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ। ये काफ़ी स्टीप है। अच्छा, एंगल इतना ज़्यादा है, अगर ज़्यादा एक्सीलेट करोगे आगे का टायर उछल गीली जाएगा। हो जाएगी। ध्यान रखना, आगे स्पीड ज़्यादा है। अच्छा, एक सेकंड रुक जाओ। रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ। छोड़ दो, उस तरफ छोड़ दो, बस टाइम लगे। लगी तो नहीं? नहीं मुझे नहीं लगी। तो आप उतर गए तो सही। थोड़ा सा बाइक को झुका के इधर घसीट रहा हूँ मैं। ठीक है। ठीक है, फर्स्ट गियर में डाल दो बाइक पहले, हाँ फिर स्टार्ट करो। तो इस पे ही है। हाँ स्किड हुई है। हाँ, यहाँ पे स्किड हुई, उधर की तरफ घुस गए थे। अब हमें तेज़ी से ऊपर पेस लेना पड़ेगा। चलो स्टैंड लगेगा? नहीं लगेगा ना? नहीं, यहाँ पे लगाना पड़ेगा। रुक जाओ। बैठो, हेलमेट में। हाँ, हेलमेट लगाओ, बैठो। थोड़ी देर नहीं आता तो आ जाना। कितना ऊपर है? बस पहुँच ही गए इसका। एक्चुअल में इतना एंटिसिपेट नहीं किया था। मैंने बोला था बहुत स्टीप। हाँ, इतना तो वहाँ पे भी नहीं मिला था लद्दाख में। नहीं है इतना। हाँ।